रुको जरा, कभी सोचा है ये हिच वाली हिचकी आखिर आती क्यों है? नहीं भाई, कोई तुम्हें याद नहीं कर रहा। तुम्हारी बॉडी उस वक्त अंदर से चिल्ला रही होती है, अबे ब्रेक मार, सांस भी लेने दे। असली मुजरिम है तुम्हारा डायफ्राम। ये लंग्स के नीचे वाले मसल्स में होता है जो ब्रीथिंग कंट्रोल करता है। लेकिन जैसे ही तुम बिना चबाए रॉकेट की स्पीड में खाना निगलते हो, ये मसल कंफ्यूज हो जाता है और फिर बॉडी के अंदर फुल सिस्टम हैंग। सिचुएशन कंट्रोल करने के लिए तुम्हारा दिमाग गले को 1 सेकंड के लिए झट से बंद करता है और वहीं से आती है हिचकी।